السلام علیکم ناظرین، سندھ ٹیلی ویژن نیوز جو پروگرام جائز و سنگت میں آواں جو میزبان فیاض نائچ۔ ناظرین، کافی عرصے کا وٹھی ملک کے اندر ایکڑو ڈبیٹ ہلندڑ ہے، جن ڈبیٹ میں ملک کے نیوز سوشل کانٹریکٹ کے نالے میں کدیں ان کے ڈبیٹ کے ڈنو وے تو نالو، کدیں ان ڈبیٹ کے صوبائی خود مختاری جو نالو ڈنو وے تو، ان حوالے سے کئی بانو ان کے کئی نئے آئینی پیکیج کی گال کن تھا۔ بہرحال مختلف نالن سے ان ڈبیٹ میں ملک کے سمور سیاسی سماجی پنجو پارٹین توڑے، ان کا علاوہ تنظیموں، ان کا علاوہ سانجاون مان کالم نگار صحافی ان میں پارٹیسپیٹ کیا۔ یہ مسئلہ جو ہے کافی مان معاملے کے تمام سیریس مسئلہ سمجھن تھا، ان جو خیال یہ ہے کہ ان ایشو کے پراپرلی ایڈریس نہ کرن جے کرے 70 میں جو سانحو تھو، جو ہے 71 میں پاکستان جو ایکڑو ٹکڑو جو ہے وہ پاکستان کا جدا تھی وہ بنگلہ دیش کی صورت میں 1940 جی ریزولیوشن جی کے مانو گال کن تھا۔ اج جو ہے پاکستان جی جکا نئی حکومت آئی ہے، انہی جو پاکستان پیپلز پارٹی پارا صوبائی خود مختیاری والے مسئلے کے ایڈریس کرن کے حوالے سے این ایف سی کے ملٹیپل کرائٹیریا تحت ٹھائن، ان کے علاوہ جکا کنکرنٹ لسٹ ہے وہ ختم کرن کی گال کی وئی ہے، 73 جی آئین میں مزید کے ترمیموں کرن کی بھی گال کی وئی ہے۔ 80 نکاتی آئینی پیکیج پیپلز پارٹی پارا انٹروڈیوس کرایا گیا، پر انہیں تے کا سیریس ڈبیٹ ملک میں نہ ہلی سکی۔ سندھ یونائٹڈ پارٹی جکا ہے پنجو ان حوالے سے ایکڑو لیٹر صدر آصف علی زرداری کے لکھو ہے، اساں سندھ یونائٹڈ پارٹی جو موقف معلوم کرنے لائے دعوت دینی ہے سندھ یونائٹڈ پارٹی کے سربراہ سید جلال محمود شاہ صاحب جن کے۔ السلام علیکم شاہ صاحب۔ شاہ صاحب، کیوں تھا سمجھو کہ ان وقت جدہ ملک میں ایک طرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تمام شدید خراب ہے، اور ترین علاقوں میں آپریشن ہلے تو، فارن ایگریشن جا ہے امریکہ ہلے تھی پی، ان وقت تمام جو ہے ان کے علاوہ ملک میں معاشی حوالے سے تمام وڈو بحران ہے، ان وقت تمام صدر کے ایڈریس کیا ملک کے جو ہے اندرونی معاملے کے حوالے سے؟ آؤں دوستوں کے تھوڑا ٹائم بدھی کے وٹھن دس جی جی، ان کرے ضروری ہے جو کہیں بھی شے جی بنیاد کا وٹھی ان شے جی کبھی ہے تو اکثر ہی اسا دوست چندا بابا پرانی گالن کے وساریو اگتے جی گال کر آؤں سمجھا تو پرانی جکی بھی شے ہیں وہ اسا جو ماضی یا وہ اسا جی تاریخ ہے، اسا جی تاریخ اسا اسا جو حال جڑیل ہے، اسا جی تاریخ اسا اسا جو مستقبل جڑیل ہے، انہیں جے کرے جیسی تائیں ہن ملک جے کریشن کا وٹھی گال نہ کبھی یاد رہے تو گڈل ہندوستان میں اسی صوبہ آئیں ہی جے قوموں ہیں صوبہ ہیں پاکستان جے اندر رندڑ قوموں، انہوں نے تیسی تائیں آل انڈیا مسلم لیگ یا کانگریس جے پروگرام کے کئی طرح سا سپورٹ نہ کیو، خصوصاً پاکستان جا موجودہ صوبہ جے میں مسلمان جی اکثرتی صوبہ جے میں سندھ ہو جے میں پنجاب ہو جے میں سرحد ہو، انہوں نے زیادہ تر موٹ نہ ڈنی چھو تو مسلم لیگ ہے کانگریس جو بنیادی پروگرام گڈیل ہندوستان کے خاکے کے اندر ہو، مسلم لیگ بھی ان کے ایڈریس پہ کرے وہ یہ پہ کرے تو گڈیل ہندوستان کے اندر مسلم اقلیتن کے مفاد جو تحفظ، جدہ قائد اعظم کراچی میں آیا 1968 میں آیا ہتے مسلم اکثریتی صوبن کی گال کئی تو ان وقت بھی پوری طرح سا سندھ جا لیجسلیٹرس جے سندھ اسمبلی جے سندھ یونائٹڈ پارٹی جو کو جو اساں جے پارٹی جو نالو ا انہن جی اکثریت انہن سا تعلق ہوئی، انہن یہ چیو تو اساں انہ کے انیا بھی 35 جو جو ایکٹ ا جو آل انڈیا ایکٹ جو کو انگریزن نا دو ہو انہ کا اسی مطمئن نہ ہوں، ان میں جے خود مختاری جی جگہ حد ہے ان میں اسی پینجا مسئلہ حل کون پہ کرے سکوں، خصوصاً مسلم اکثریتی علاقن جا، ان کے کرے اگیاں ہلی لاہور جو مسلم لیگ جی پورو کنونشن تھو انہیں میں یہ قرارداد تھی جن میں پہروں دفعہ مسلم لیگ پہنچے بنیادی خاکے مسلم اقلیتی علاقن کے چلے کرے مسلم اکثریتی علاقن جی گال کی، جن کے کرے ہتاں جے صوبن موٹ ڈنی سبنی صوبن موٹ ڈنی تو اسی اڑو آئندہ مسلم اکثریتی ریاستوں جو اڑو وفاق ٹھائیسوں جن میں اساں جا مفادات سر تھی سکندا جتے مکمل صوبائی خود مختیاری ہوندی جکا یقینا 1935 جے ایکٹ کا اگیا پے ڈٹھی۔ سو صاحب ان میں ہکڑی کریکشن مان کنو لا کہ جکو تواں چوتھا کہ 1940 جے ریزولوشن کا پو جکو ہے اتا نے جکو اکثریتی مسلم اکثریتی صوبن ریسپانس نو، پر اساں نٹھو کہ 1946 جی الیکشن میں بھی پنجاب میں انس پارٹی کھٹیو پنجو کانگریس پارٹی کھٹیو جکو ہے پنجو ان میں پشتون بیلٹ میں جن کے پان نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس چون تھا
उन बलोचिस्तान में तो उन वक्त अड़े किस्म की कहो को हुई सवाए सिंध बंगाल के तो मुझे ख्याल में बो कड़ा वो हुआ जिते मिसाल तो 1940 के रेजोल्यूशन के जवाब में जी हाँ इहो वरी इशू हिन ते थी वियो ऐं मूं हिन ते फोकस इहा असांजी पॉइंट कान हुई पर जे तारीख़ी हवाले सां त इहा बि ज़रूरु ॻाल्हि कंदुसि 46 में इन खां 46 खां अॻु में यूनियनिस्ट पार्टी हुई ऑल इंडिया लेवल ते जॾहिं 40 जी ही क़रारदाद आई उन खां पोइ आहिस्ते आहिस्ते जड़ूं वठणु शुरू कयूं मुस्लिम लीग पंजाब में अदरवाइज़ मुस्लिम लीग जी का हैसियत कान हुई सिंध में मुस्लिम लीग 40 में शुरूआति थी आहे शुरूआती 40 में थी आहे जॾहिं क़रारदाद लाहौर आई आहे इन वक़्त ताईं सॼी सूबाई असेंबली सिंध में का बि हिकु मुस्लिम लीग जी सीट कान हुई नई NWFP में ई NWFP में तव्हांजी खुदाई ख़िदमतगार या कांग्रेस जी हिकिड़ी सब पार्टी हुई उन जो हो पर जेॾी महिल इहा कांग्रेस जी पाकिस्तान ठहंदड़ पाकिस्तान में कांग्रेस में जेके हुयूं पाकिस्तान ठहण में जो जेको गॾियल फार्मूला हो जंहिंमें मुस्लिम लीग ऐं कांग्रेस पंहिंजे तौर ते फ़ैसिला करे छॾिया ऐं सरहद जी हुकूमत खां पुछियो बि कोन त तव्हां कहिड़ो ऑप्ट कंदो उनजे बावजूदि उहे अची विया ऐं असुल में जेको नुक़्तो आहे तारीख़ सां ॻाल्हि करण जो इहो तारीख़ जी तसलसुल सां आईंदा हाल ऐं मुस्तक़बिल जी ॻाल्हि करणु आहे ऐं उन करे ऐं पुराणे माज़ीअ जे बहस खे डिघे करण जे बजाए बलोचिस्तान त हो कोन बलोचिस्तान में हिकिड़ी रियासत हुई तव्हांजी कलात रियासत हुई ऐं ॿी ब्रिटिश बलोचिस्तान हुई जेका अफ़गानिस्तान खां धार कई हुई इहो जुदा बहस आहे त अंग्रेज़नि बिफोर 47 जेको आहे सो जॾहिं ॿी जंग अज़ीम लॻी ऐं हिननि खे मुल्कनि खे मजबूरनि आज़ादी ॾियणी पई त उन्हनि में हिननि हिननि वटि इहो हो त असांखे अहिड़ा पंहिंजा मुल्क अहिड़ा वफ़ादार मुल्क ठाहिणा आहिनि जिन सां असांजी आईंदा बि दोस्ती रहे ऐं उन्हनि सां असांजा नेशनल इंट्रेस्ट सर्व कनि ऐं असांजी फ्यूचर हिते असांजूं सियासतूं हुजनि उन में कनि उन जे लाइ उन वक़्त जी हालात तहत नेशन स्टेट्स उन्हनि खे सूट कोन पियूं कनि उन करे गॾियल हिंदुस्तान में जेको घण क़ौमी मुल्क हो हिंदुस्तान ख़ुदि जंहिंखे जंहिं उसूल खे न कांग्रेस पे तस्लीम कयो न मुस्लिम लीग पे तस्लीम कयो इन नज़रिए खे अंग्रेज़ तस्लीम न कयो हालांकि अंग्रेज़ हिंदुस्तान खे फतह बि यूनाइटेडली कोन कयो हो अलॻि अलॻि क़ौमुनि जा वतन हुआ उन्हनि जा पंहिंजा हुआ ख़ुदि सिंध 1843 ताईं जुदा गाना हिकिड़ो मुल्क हो जंहिंखे फतह कयो उनखे हिकिड़े ख़ासि स्टेटस ताईं में खां पोइ 7 सालनि खां पोइ उनखे जेको आहे सो बॉम्बे सां मिलायो वियो वरी उन खां पोइ उनजी आज़ादी थी वग़ैरह वग़ैरह पर नेशन स्टेट्स उन वक़्तु में उन्हनि खे सूट कोन पियूं कनि अंग्रेज़नि खे उन करे अरबुस्तान जी जेका हकमत उन्हनि खे 2 मुल्क ठाहे छॾियूं ऐं उन्हनि में हुननि पंहिंजा मफ़ादनि लाइ पंहिंजा हुकुमरान विहारिया अहिड़े तरीक़े सां हिन रीजन में बि इहो कुझु चाहींदूं आयो उन खां पोइ पाकिस्तान ठहियो पाकिस्तान ठहण खां पोइ जेको जेका सूरत हाल आहे उहा कुझु माण्हुनि जो ख़्यालु इहो आहे कि पाकिस्तान जेको ठहियो उहो इस्लाम जे नाले में ठहियो टू नेशन थ्योरी ते ठहियो तंहिंजे करे पाकिस्तान में जेको हुजणु घुरिजे उहो शरई निज़ाम हुजणु घुरिजे ऐं मुस्लमाननि जे हवाले सां ऐं उन्हनि जो जेको हुजे तव्हां इन ॻाल्हि खे कीअं निर्णायक ॾिसो इहो ई बुनियादी फैक्ट आहे जंहिं ते असां ॻाल्हि पिया करियूं हींअर उहो इहो आहे त मुस्लिम अक्सरियती इलाइक़नि जो ई हो हिंदुस्तान जा इलाही इलाइक़ा हुआ UP हो CP हो बिहार हो मुख़्तलिफ़ इलाइक़ा मुस्लिम अक़लियत हुई उते अक़लियत मेजॉरिटीअ खां हमेशह मुतासिर रही हुई उन्हनि खे पंहिंजा राइट्स प्रोटेक्ट पिया करणु कान चाहिनि हिते असांजी मेजॉरिटी हुई असांखे 1935 एक्ट तहत वेटेज सिस्टम तहत असांखे उहा नुमाइंदगी कान मिली जेतिरो असांजा माण्हू हुआ ओतिरो ई असांखे नुमाइंदगी कान हुई असेंबलियुनि में त असांजा इशूज़ जुदा हुआ नंबर ॿी ॻाल्हि त हीअ मुस्लिम अक्सरियाती जेके 3 ख़ाका पेश कया विया हुआ उन्हनि में हिकिड़ो ख़ाको त फेडरेशन जेका आहे हिंदुस्तान जी फेडरेशन कहिड़ी हुजे पाकिस्तान जी फेडरेशन हुजे उन में मुस्लिम अक्सरियती इलाइक़नि जी फेडरेशन जे ख़ाके खे क़बूल कयो वियो किथे बि मुस्लमान मुल्क जी कोन कयो वियो इहा ख़ुदि हा इहा इन में को शक कोन्हे त मुस्लमाननि जी अक्सरियत जो मुल्क हो असीं चाहियूं पिया त जेका असांजो ख़्यालु हुजे जहिड़ो निज़ाम असीं चाहियूं हलाइणु चाहियूं था अगरि उन में उहो असांजे अगरि मज़हब जे टकराव में न हुजे त असीं उहो करियूं इहा ॻाल्हि ख़ुदि क़ाइदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 47 में मञी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में तकरीर कई हाणे मुल्क ठही वियो 11 अगस्त वारी उन में हुन कयो त बाबा हाणे मुल्क ठही वियो आहे न हिन मुल्क में को हिंदू आहे न हिन में को मुस्लमान आहे हर कंहिंखे हक़ आहे त पंहिंजी प्रीचिंग कनि पंहिंजे मज़हब जी प्रचार कनि हर को आज़ादु आहे पाकिस्तान जा सभु शहरी आहिनि सभु पाण बराबरी आहियूं ऐं असां हाणे असांखे नओं
मुल्क के हलाने जो निजाम करना पड़ो शाह साहब यो हो बुनियादी खाको जको कायदे आजम जे भी विजन में हो ए मु अर्ज यो कयो त मुसलमानन जी न पर मुस्लिम अक्सरियत जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के को पाण के चनासो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कायदे आजम जे बुनियादी खाके जो मुनकर हो अच्छा हां यही हो त कायदे आजम जे को 48 में 47 में जो को यो विजन दिनो असा के फ्यूचर जो पाकिस्तान केड़ो किए थिंदो उन वक्त में यूरोपियन फोर्सेस जे के यो खुसूसन ब्रिटेन ए अमेरिका जे के फ्यूचर में हन दुनिया ते रूल पे करण चाहन उन जो एकड़ो खाको हो त मुल्क जे अंदर नेशन स्टेट्स के टोड़े नेशन स्टेट्स जे के भी मुल्क दुनिया जे अंदर उन के टोड़ियो टोड़े ए मजहबी तर्ज जो हुकूमतू जिते न जमहूरियत हो जिते न को कानून हो जिते न को आइन हो जिन मुल्कन जो अड़ा मुल्क उन सूट पे क्या अरबन जहाँ सब मुल्क डो न उनमें जमहूरियत हुई न आइन हुई न सिविल सोसाइटी हुई ना इवन असो इन तेड़ो वाजे बुदा तो 47 का लियाकत अली खान यूरोपियन के अमेरिका के चवण से ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के मजहब के बुनियाद की इतने बिद्दत विधि इन मुल्क में जैसे कर अज ढी ती जो रियासत के अंदाज अंदर टकराव ए तजाद जो है यो सजो इनजो है इन्हें जो जैसी तीन जड़ खत्म नींदी यकीन इन मुल्क में अमन को इनते थोड़ी रोशनी माजी के हवा से वजा तो 1952 में साई जी एम सैद पाकिस्तान की जो पार्लिमानी ग्रुप हो जो वियाना कॉन्फ्रेंस में उन स्पीच है उनमें यो है त यूरोपियंस ए अमेरिकन तवां हन स्टेट्स के थियोक्रेटिक स्टेट पे ठायो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन अचण का पो पाकिस्तान जो मानू आजाद ख्याल या एकड़ा लिबरल मानू हन उनन का खसची विंदो हलो ए ही प्रॉब्लम ही जो थियोक्रेटिक स्टेट जो जो प्रॉब्लम आ यो रगो यो खुश न थियो तवां त यो रगो उन रीजन में तवां जा इंटरेस्ट सर्व कंदो याद रखो त यो बैनल क्वामी सिक्योरिटी के थ्रेट थिंदो इन रीजन के लिए खतरनाक थी तवाज मफादन तवाज के खिलाफ भी अज वो ऐसू पा मुझे ख्याल में 9/11 का वाजे तौर पर यह शे नजर अची वही है साहब यो गाल पजो अयूब खान पजो लियाकत अली खान जी भी आए पर अस दिसू था कि वो साहब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन प्रीएम्बल की सूरत में अस 1973 वाले कॉन्स्टिट्यूशन में भी शामिल आ जैके मुतफिका आइन चवे तो उनके गाल बोल जारी रखूँ था पर फिलहाल वो था वक्त नाजरीन सैद जलाल महमूद शाह सिंध यूनाइटेड पार्टी जहाँ सरबराह असन गाल बोल हल थी पाकिस्तान के लिए कड़ो वो खाको होजन घुर्ज जो सोशल सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जो गाल थे थी या जो आइनी पैकेज की गाल हाँ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पारा कई हुई है वो कड़ा बुनियाद होजन घुर्जन जैसे मुल्क के समूर मानून के जो है एहसास थे कि वो पैंे अड़े मुल्क में रहन था जिते उन्होंने समूरा हक प्रोटेक्ट थियल उन हवा से गुफ्तगु जो सिलसिलो जारी है पर फिलहाल वो वक्त वापस अच्छी प्रोग्राम कर वेलकम बैक नाजरीन अचत प्रोग्राम के सिलसिले के अगते बतायूं जी शाह साहब गाल बोल पंजी पहली एन में तवा चो था कि ही पंजो लियाकत अली खान इंट्रोड्यूस करायो पर असन दिसू था कि 1973 जो जो असन कॉन्स्टिट्यूशन आयो आ जें के मुत्तफिक आ इंचे वने तो उन्हें में भी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन एज अ प्रीएम्बल उनमें शामिल आ असा यो ही अर्ज था करियूं त ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जे अचण का पो मुल्क जे अंदर एकड़ो मजहबी इंतहा पसंदी के जड़ मिली उन सा गडो गड जेके भी डेमोक्रेटिक फोर्सिस हुई कुत हुई उन नजरबंद कर जेलन में वे गफार खान हो जी एम सैद हो जे भी वफाक के हकीकी तौर पर वफाकी पार्लिमानी जमहूरी मुल्क बनाने चाहन पाया उन मुल्क के अंदर किया वो नैप के खत्म किया वो उन सो हर सूरत हाल इन के नतीजे के करो थोड़ी गाल कर आइन साज असेंबली की इलेक्शन हुई 71 जी उनकी पेंची लेजिटिमेसी कान्हे इन करे जो 71 में जै आइनी फिक्र खटियो इन मुल्क में उनके आइन ठाण दिनो को वो उनखा पो जरूरत हुई तो नए आइन के लिए वेस्ट पाकिस्तान के अंदर नए आइन साज असेंबली के लिए इलेक्शन कराई वजे इलेक्शन कराई वजा तो इन हिंद बाकी बचल पाकिस्तान में कड़ी छो ही उन वक्त जो ही वो आइन है जो पाकिस्तान हो कटे उन्होंने धार कर बाकी सूबन के अकलियत में आने एकड़ो पो आइन ठाया वो जोर जबरदस्ती से असं समझू था जरूरत उन वक्त भी आ हुई तो नई आइन साज असेंबली की इलेक्शन कराई वजे पर जे न कराई वजे हा तदें भी
जे अगर इन ही आइन साज असेंबली का में जेका विदिन द फेडरेशन जेका है असा जे चार सूबन जे इन में इलेक्शन कई है हर कंखे पंजो प्रोग्राम देण गुर्जिया उन्हें खां गलत कम वरता व्या आइन सा आइन आइन अड़ो ठायो व्यो जैमें कुछ असूल कुछ गालियों इन्हें में कोई शक ना है तेहत्तर जे आइन में कुछ शहरन जा जेके हक हैं पाकिस्तानी शहरी जा हक हैं बुनियादी इंसानी हक हैं वे जरूर प्रोटेक्ट कन था पर कॉमन जा हक इन वफाक के अंदर इन सूबन जा हक प्रोटेक्टेड ना है। पर नैप जड़ी पार्टी भी उन वक्त हुई उन भी आइन ते इत्तेफाक कयो याद रखन गुर्जे त उन वक्त में नैप जी सिंध माकाब नुमाइंदगी कान हुई सिंध के नुमाइंदगी उन वक्त जीअं त पीपल्स पार्टी पई करे पीपल्स पार्टी पर सिंध जो त मसलो ना हो न से जेको कॉमन जी कॉमन जी गाला उन में बलूचिस्तान भी अची वने थो बलूचिस्तान में अताला खान मंगल वजीर आला थियो उन जी हुकूमत हुई खुद जो सरहद सूबे में जो है उतने जो हुकूमत हुई वह नैप इन मुफ्ती महमूद साहब उतने हो तो उनकी गड हुई तो हाँ ये नैप की नुमाइंदगी सिंध में भले ना हो नंढन सूबन की रिप्रेजेंटेशन तो हुई अर्ज करोसबख्श विजन के हिसाब की गाल याद उन जी मल सूबन के मफादात की गाल पी कहे तो बलोचिस्तान उन वक्त में यह गाल कई तो बाबा असाजा जे पानी जहाँ जो बलोचिस्तान का पोके समुंडम जो हदू हैं उ असें प्रोटेक्ट कर असि फिशरीज के प्रोटेक्ट कर ये भी इशूज आ फर्स्ट जी मल इन वक्त में आई जी मल बन सूबन की गाल कई वही तो भुट्टे साहब एकदम तुम चुप करो सिंध में नुमाइंदा आऊँ या तुम ना उन वक्त में हकीकी तौर से पीपल्स पार्टी वफाक की मजबूत मरकजियत वाली उन आइडियोलॉजी की भी गाल करें जैसे कंटिन्यूस मुस्लिम लीग कंटिन्यू कदी आई उन जाए संभाली पीपल्स पार्टी मजबूत सेंटर की मजबूत वफाक की उनो फिक्र उनो फिक्र है पाकिस्तान के 61 साल की तारीख में ब नजरिया मुतसादिम रहा तजाद यो रो है तो हि मजबूत मरकज मजबूत इस्लामाबाद मजबूत उन हुकुमरानी के जरिए पाकिस्तान मजबूत थी बो एक आइडियोलॉजी आट्रलिस्ट पार्टी हाँ अप्रोच है उनकी है तो मजबूत पाकिस्तान तो ठंड जैसे मजबूत मरकज हो मजबूत सेंटर हो गो आइडिया आयो है तो मजबूत मरकज या मजबूत वफाक तदे ठो जैसे सूबा मुकम्मिल तौर पर खुद मुख्तियार हों मुकल उत आवाम जहाँ खुशहाल होंगी उन्होंने मुकम्मिल हक हुकुमरानी होंद उन वसायल उनके कुदरती वसायल उनके टैक्सेशन जो वसायल उ हथ में होंद तो मांग के लिए खुशहाल पाकिस्तान की हकीकत में उ यानी तस्वुर है ये बई मुतसादिम रहा याद रहे तो 1961 का वी हेसी तीन चाहे मिलिट्री की सूरत में हुए चाहे डेमोक्रेटिक फोर्सिस की कुवत में हुए बिन्हीं तौर से उन सेंट्रलिस्ट कुवतू काबिज रही इक्तदार से पाकिस्तान के चाहे मुस्लिम लीग हो चाहे पीपल्स पार्टी हो चाहे मिलिट्री हो टई एकड़े आइडियोलॉजी जो फॉलोअर के सिविल सोसाइटी के थोड़ा इख्तियारात घट दियन चाहन थी के जे सो मिलिट्री के जरिए डायरेक्ट कंट्रोल कर चाहन थी असाजे रिसोर्सिस असाजे इक्तदारी आला त उनके 61 साल मौको मिलो है तो वह इन मुल्क के मथा हुकूमत कन इनके हलन हाँ उनो यो फेल्यूअर आने तोड़ो इन वक्त के मौजूदा वक्त के ऐसो जना परवेज मुशरफ साहब की हुकूमत हुई उन यो वो भी उन ही सेंट्रलिस्टिक आइडिया से कारफरमा हो एक तरफ उन यहाँ तो गाल कई तो बाबा डिसेंट्रलाइजेशन कदा पर डिसेंट्रलाइजेशन उन अड़े किस्म की कई जैमें जिलन के मातहत कर छी सूबन के सूबन के बाईपास सूबाई हुकूमत उनके अख्तियार महदूद किया उनके म्युनसिपल्टीज बनाया वो इहा ही गाल जैसे 1990 की गाल आई उन वक्त में एक हुई तो मोहतरमा के सिंध में हुकूमत ठाओ और गाल कर वफाक में जो नवाज शरीफ हों तो मोहतरमा साहब यो तो मुख्य म्युनसिपल्टी की हुकूमत हरियो मतलब सूबन के म्युनसिपल्टीज अजा तक हलो वी रो इन मौजूदा दौर में म्युनसिपल्टीज का भी कमजोर किया वो जो तो म्युनसिपल जहाँ हक भी खड़ी जिलन तीन अची वन पर मरकज का हेठ डाइवर्ट न थियान यानी डिसेंट्रलाइज न थियान उख्तियार तो हि जो सजो जो निज़ाम है वो मजबूत मरकज के खाके तहत हलो वो रो जैसे जैसे नतीजो अज फेल्यूअर है परवेज मुशरफ अख्तियार सेंट्रलाइज क्या मौजूदा हुकूमत जमहूरी हुकूमत असी सेंट्रलाइज असी इंशाल्लाह ताला इनके पाकिस्तान के बेहतर हलाइंदा अज सूरत हाल छा है अज यह हालत है तो तुम कोयलो भी जो
पुराने जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमलन जी है उनके भी बाईपास पो वे तहत तेल जहाँ रिसोर्सिस तेल ए गैस जहाँ रिसोर्सिस उनके भी मर्कज के नाले में तवे विकणो तो असो मुस्तबिल तमाम असें ये पे शाहूकार सिंध जो मुस्तबिल तमाम ऊंदा हो गरीब जो है उनके कर पाकिस्तान में सभी कौम के बराबरी की बुनियाद से जमहूरियत जो मतलब इो ना है अक्सरियत रू जमहूरियत जो मतलब बराबरी भी है जमहूरियत जो मतलब बराबरी है असें बराबर की नुमाइंदगी खे असि सेनेट के अख्तियार खन आने में गाल में मना तो एक तरफ इो इशू है तो मिलिट्री जो पावर तो रहे या सिविलियन जो तो रहे पर घो फर्क ना घो फर्क ना सिविलियन अची वरी भी उन ही सगी आइडियोलॉजी के पाकिस्तान में इन वक्त इशूज उड़ा हाँ एड्रेस थे मान जो ख्याल यो कि जुडिशरी जैस तक आज़ाद न थी जो प्रॉपरली ऑपरेट न कर दी तेस तक अस मसला हल ना उजो मिसाल दिन था चर्चल जो कि भाई जैसे लंडन से हमलो थो सेकंड वर्ल्ड वॉर में उन भाई असो अदालतों कम कन थी उन्होंने हाँ अदालतों बिल्कुल सही कम थी उन सर्वाइव कर कुछ मान जो ख्याल यो कि अस मुल्क में जो शरीयत जैस तक लागू नी तेस तक बिदत कौतून आलमी साम्राज्य ईसाई सेहूनी कौतून वह अस मुल्क में उनको अमल दखल रो तेस तक वो नीद कुछ मान जो ख्याल यो जो तुम चो था कि भाई 1940 जो रेजोल्यूशन कौमन की बराबरी है उनकी आज़ादी की जैस तक ऐसी तस्वर नो तेस तक अस कुछ मान जो ख्याल यो कि अस दरअसल मसलो यो बुनियादी कि सिविल मिल्ट्री जो एस्टेब्लिशमेंट आ उन विच में पावर शेयरिंग जो हकीकी जो बुनियाद होने घुर्जे वो है को अस जमहूरी निज़ाम हले ही को तेज कर बाकी बया मामला एड्रेस थे ही को जमहूरी निज़ाम हले ए बार बार असेंबलियों अचन तो शायद वो समूर इन आवाम जो उनके मौको मिले कि वो राय जो इजहार कन तो वह शायद समूर इशूज से वो अवामी राय जो अची वन अन्या कुछ मानू बिया इनख्याल जाहिन कि पाकिस्तान जो बुनियादी मसलो यो है कि पाकिस्तान 1947 में जो है जोग्राफी तरह से आज़ाद थो पर उन वक्त का वी अडी पाकिस्तान में जो साम्राज्य जो कौतून या आलमी जो ताकतून उनका मदाखलत आतरे हद तक कि पाकिस्तान के मानू क्लाइंट स्टेट पे चवन के पा चवन जैस तक पाकिस्तान एक आज़ाद खारजा पॉलिसी वो मुल्क न थी तेस तक बाकी जो इशूज हैं हि मोला भी उन्होंने ठायल ज्याज ऐन में हि जो दहशतवार टेरर भी उन्होंने बया मामला उसे भी उन्होंने कुछ मान जो ख्याल है कि पाकिस्तान जो मईशत एडी कमजोर आ कि पाकिस्तान साम्राज्य आलमी कौतन के अगर सदाई मजबूत तो थे जैसे मईशत मजबूत न होंगी तो बाकी पाकिस्तान कदम भी आज़ाद खारजा पॉलिसी ठा न इशूज के सही या गाल पर समझा तो ये सभी इशूज गडियल गाल जुदा जुदा शाखू असल में पाकिस्तान यो जैस तीन बुनियादी उसूल तय न थी तो पाकिस्तान घण कौमी मुल्क है ये घणन कौम पाकिस्तान के वफाक के अंदर जिन कौमू है यो उन अंदर बराबरी होने घुर्जे उन वफाक में शराकत हो जमहूरियत में शराकत हो बुनियादी प्रिंसिपल के कौमी उसूल के तय नो ये सब इशू रिलेटेड रहंदा ये रहंदा मु अगो में भी माजी के हवाले से पाकि ब्रिटिश इंपीरियलिस्ट फोर्सिस जहाँ फ्यूचर जहाँ प्लान्स ये हुआ तो इतने मजहबी रियासतूँ ठहन उन इंट्रेस्ट के सर्व कर अज वो हसन इतफाक है तो उही मजहबी रियासतूँ मजहब के नाले में जिनके जिनके आइन का उन बलातर रखो वो जमहूरियत का बलातर रखो वो उन यूरोपियन ए अमेरिकन के तावन से उन्होंने हमेशा जो लेजिटिमेसी हमेशा उन्होंने दिनी है मिलिट्री डिक्टेटरशिप हो जिनके भी दिनी है अज उ मजबूर थी पन तो उसे सदन ठहल कुतू सदन के खिलाफ थी पन यह हकीकत है पैं जाए पर मुल्क के असाजे पार्टी के मौकफ मूजिब सेक्युलर बुनियादन के रियासत जो में मजहब जो दखल न हो हकीकत है तो असि अक्सरियत मुसलमान जो आयू असो निज़ाम हलण जड़े नमूने से चाहूँ वो असे डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेटिव के जरिए असि कानून साजी या कर पर स्टेट जो कम को इो चवे तो तू शी आही मुसलमान आही या ना या तू अहमदी आही मुसलमान आही या ना इो रियासत जो कम ना रियासत के मजहब का जैसी तारण किया वो
सेक्युलर बुनियादन ते स्टेट न कईंदी तेसि ताईं न मुन मुल्क जे अंदरि मज़हबी इहो आहे बुनियादी हिकिड़ो तासुर। ॿियो इहो आहे त घण क़ौमी मुल्क आहे उन्हनि जे क़ौमुनि जी हैसियत खे जेसि ताईं तस्लीम न कयो वेंदो, सूबनि खे मुकमिल सूबाई ख़ुदिमुख़्तियारी न ॾिनी वेंदी, तेसि ताईं ही फेडरेशन ही वफ़ाक न हली सघंदो। इहो असांजो मौक़ुफ़ आहे। ॿियूं सभु शयूं आहिनि, सभु इन सां रिलेटेड आहिनि। मज़बूत मर्कज़ जे हमेशह मज़बूत मर्कज़ असांजी वरी हिकिड़ो असांजी पार्टी जो मौक़ुफ़ आहे। मज़बूत मर्कज़ हमेशह सेंट्रलिस्टिक जेके आइडियाज़ आहिनि उनखे प्रमोट कंदो आहे, ऐं उहे वरी मज़हबी इंतिहा पसंद ताक़तुनि खे हमेशह सपोर्ट कंदियूं रहियूं आहिनि। उन जे करे डिसेंट्रलाइज़्ड पाकिस्तान ई हक़ीक़ी जमहूरी क़ौमी जमहूरी ऐं वफ़ाक़ी निज़ाम। मतलबु जेकॾहिं हिन ॻाल्हि खे पोइ हिकिड़ो जेको आहे हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव में ॾिसूं त ॿ व्यूज़ आहिनि। हिकिड़ा माण्हू चवनि था कि 1940 जी रेज़ोल्यूशन ऐं 11 अगस्त वारी जनाह साहिब जी तकरीर, जंहिंमें उन्हनि ॿिन्ही खे गॾाए पाकिस्तान जो विज़न वाज़े थिए थो कि भई सो फेडरेटिंग यूनिट्स आज़ादु हूंदा, ऑटोनमस हूंदा ऐं सॉवरन हूंदा, ऐं जेको 11 अगस्त ते हुन चयो कि हीअ हिकिड़ी थियोक्रेटिक स्टेट न हूंदी। हिकिड़ा माण्हू इहो तस्वर ॾियनि था पाकिस्तान जो। ॿिया माण्हू चवनि था कि टू नेशन थ्योरी जेका दरअसल मुस्लमान जी जेका ॻाल्हि करे थी, इस्लाम जी ॻाल्हि करे थी, ऐं उनखां पोइ ऑब्जेक्टिव रेज़ोल्यूशन, उहे वरी पाकिस्तान जो ख़ाको ईअं था कनि। तव्हां चओ था कि 40 जी क़रारदाद ऐं जनाह साहिब जी 11 अगस्त वारी स्पीच, उहा पाकिस्तान जो ख़ाको तव्हां ईअं चई सघो था, यकीन चई सघो था। बाक़ी जेको पाकिस्तान खां पोइ जिनाह साहिब जे वफ़ात खां पोइ जेको हीअ ऑब्जेक्टिव रेज़ोल्यूशन आंदो वियो, इहो थियोक्रेटिक स्टेट जो बुनियादु आहे। ऐं शाह साहिब ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी रखंदा, पर फ़िलहालु वरी वठो था वक़्तु। नाज़रीन, सिंध यूनाइटेड पार्टी जे सरबराह से जलाल महमूद शाह सां गुफ़्तगू हलंदड़ आहे। पाण फ़िलहालु वठूं था वक़्तु, ऐं वापसि अची प्रोग्राम करे ॿुधाईंदा। वेलकम बैक नाज़रीन, अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं। सैयद जलाल महमूद शाह सिंध यूनाइटेड पार्टी जा सरबराह असां सां गॾु आहिनि। जी शाह साहब, ॻाल्हि ॿोल पई हले। हाणे इहे सभु तव्हांजो इहो आहे कि जिनाह साहब जी स्पीच ऐं पंहिंजो जेको 1940 जो रेज़ोल्यूशन आहे, इहो सॼो प्रोसेस आहे। मुल्क हाणे 61 साल उन्हनि सभु ॻाल्हियुनि खां अॻिते अची बीठो आहे। अॼु जेकॾहिं इशू वाइज़ ॻाल्हायूं त हिकिड़ो असांखे आहे आइनी पैकेज, हिकिड़ो त 73 जो आइन जेको आहे उनमें जेका कमिटमेंट आहे कि भई 10 सालनि खां पोइ कॉन्करेंट लिस्ट ख़तमु कई वेंदी ऐं हीअ थींदो, हिकिड़ा माण्हू उनखे तसवर उन जे बुनियाद ते ॻाल्हि था कनि। ख़ुदि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेका आहिनि भेरे 2008 जे इलेक्शन में जेको आहे आई, उन्हनि जेको पंहिंजो मंशूर ॾिनो उनमें चयूं त कॉन्करेंट लिस्ट एबॉलिश कंदासूं, मल्टीपल क्राइटेरिया ते NFC ॾींदासूं ऐं जेको आहे सूबाई ख़ुदिमुख़्तियारी खे इन्हनि बुनियादनि ते इनहेंस कंदासूं। उनखां पोइ पीपल्स पार्टी हाणे हिकिड़ो पंहिंजो आइनी पैकेज बि ॾिनो आहे। तव्हां कीअं था ॾिसो हाणे इशूज़ कीअं, कहिड़ा उहे इशूज़ आहिनि जेके पॉइंट बाए पॉइंट उहे एड्रेस थिया? पॉइंट बाए पॉइंट इहा आहे त पाकिस्तान पंहिंजे आइनी तारीख़ में, सियासी तारीख़ में फेल थी चुको आहे सभिनी शयुनि ते। वरी हिनखे नए सिरे सां हलाइण सां हिन जा बुनियाद ठीकु करणा पवंदा। उन जे बुनियाद लाइ नई आइन साध असेंबली जूं इलेक्शन्स कराइण निहायत ज़रूरी आहिनि, ऐं उन जे तहत हर पार्टी पंहिंजो प्रोग्राम खणी अचे बिटवीन फेडरेशन प्रैक्टिकली असां वटि जेका बि पंहिंजो हाणे इलेक्शन थींदियूं उनमें वरी तव्हां ॾिसूं था कि इलेक्शन जो असां वटि जेको निज़ाम आहे उनमें वरी उहे सेंट्रलिस्ट फोर्सिस। हिकिड़ी ॻाल्हि ॿुधो, ज़रूरी नाहे त ईअं थिए। हमेशह सेंट्रलिस्ट फोर्सिस हमेशह उन्हनि जेके उते उन वक़्त जा जेके हालात आहिनि उन मां फ़ाइदो वठी उन्हनि यकीननि इक़्तदार ते कब्ज़ो कयो आहे। हींअर बि उहे कब्ज़े हेठि आहिनि, उहे यकीन आहिनि, पर ज़रूरी नाहे, छो त हिन वक़्त में इहा रियलाइज़ेशन ज़रूरु आहे। तव्हांजे असीं TV मुख़्तलिफ़ चैनल सां डिस्कशन ॾिसूं था, ॻाल्हि थिए था इन पाकिस्तान जे नज़रियाती ॻाल्हियुनि ते, हींअर बहस खुली थिए थो। उन वक़्तु 1970 में शायदि ई सवाइ चंद सियासी माण्हुनि जेको आइन जे मसइले ते को ॻाल्हाइणु ॼाणंदो हुजे या आइन जे बारे में मालूमात रखंदो हुजे, पर हिन वक़्त में असां ॾिसूं था त असांजो हर पढ़ियलु लिखियलु मिडिल क्लास
मानू इन बहस करे तो इन टीवी मुजाकरा थियन था मुनाजरा थियन था इन प्रोग्राम बुधाइन था हिंसर हालात उन में जरूर तब्दील थी चुका असा के उम्मीद है तो सिंध जो मानू वरी वो बार बार जज्बाती तौर से जरूर उन्होंने वोट किया है पर यो तो पर हमेशा कौमी तौर से उन्होंने नुकसान किया है आईंदा अड़ी कान कदा असा के यो तो नजर अचे नई आइन साज असेंबली की इलेक्शन्स थियन थी नियन थे मुख्य बुधा तो इन का सवा को बो अल्टरनेट कें वट हो मिलिट्री के रोकण जो इन का सवा जो सो कोई अल्टरनेट हो तो बाबा इन में इवन तर पीपल्स पार्टी के जो ये दिनों आईन ही पैकेज तो कोई तकरीबन 40-45 पॉइंट जो 80 हाँ 80 पॉइंट जो वो पे मुझे ख्याल में उनमें 6 सब्जेक्ट अड़ा देखार हुआ जो इन में देखार हुआ तो असं हाँ सो डिवॉल्व कर खाता उनमें एक ज़कात उशर देखार हो एकड़ो जो बो देखार हो तो पॉपुलेशन वेलफेयर अमली तौर से डिवॉल्व थी चुका है सूबे उन अलावा को भी अड़ो खातो न जानायल है असल में रिसोर्सिस रिसोर्सिस टैक्सेशन जो पावर को भी अड़ो शे ना है जो सूबन के मुंतकिल कयो वेंदो जैसा को बुनियादी पाकिस्तान के अंदर तब्दीली ईंदी उन यो चवण तो आईनी पैकेज सीरियस कि असी पार्टी के तरफा इन डिस्कशन इन तैयारी कई ए मुकम्मिल तौर से सवाए ये 6 सब्जेक्ट देखार शायद 4 बया अड़ा नाला होंगे जो असे सिद्ध के मान की खबर को ये भी खाता है मरकज में अड़े किस्म जहा हुआ फजूल किस्म जहा जैमें पीपुल्स पार्टी जो आइडिया अना भी सेंट्रलिस्टिक है अना भी वो मरकज में पा पावर चाहन था मरकज में पावर चई सिंध के मान उन का रियायत दियन चाहन था असं यहाँ था चाहूँ तो असें रियायत न खपन असें हक खपन असो तेल असि गैस असा टैक्सिस असि इंडस्ट्री उन फायद सिंध के मानून के पहुँचन घुर्ज जी उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर पहुँचाई था उत रिसोर्सिस उनको मैक्सिमम फायद उत मानून के जो गुर्बत दूर थे हिंसर सेंटर में वो ह्यूज स्ट्रक्चर ठाया वो है जैमें गैर जरूरी बैरोक्रेसी जो असा पैसा विजाए पी ये खाए पी जान पी कहे जी अगर तक इस्लामाबाद वन सौड़ा खाता तक नजर इंदा जैसे को भी कोने को फंक्शन कोने इनके मुल्क के प्रोडक्टिविटी में को भी उनको रोल को पर उ मुफ्त में इंजॉय कन पे पावर्स इंजॉय कन पे घर रेंट हर किस्म जो सूबन वा जो हर महीने असो चीफ मिनिस्टर किस्त वे एक जो फेडरल डिविजिबल पूल में जो विरासत थी है उनकी किस्त वे हर महीने इस्लामाबाद जो चक्कर हों डी फाइनेंस सेक्रेटरी के पुठिया हों मेहरबानी कर चीफ प्राइम मिनिस्टर के चंद या मुख्य टाइम वी या तुम मुख्य मिलो उनका किस्त रिलीज थी असं तो चाहूँ असो जो हिंसर नए आईन जो खाको है या प्रोग्राम है उनमें फे असं चाहूँ तो टे जो खाता डिफेंस करंसी ए खारजा अमूर जो मरकज के हवा कर बाकी उमूर तुम डिवॉल्व कर जरूरी ना एक साल के अंदर उनको टाइम फ्रेम होने अंदर आस्ते आस्ते डिवॉल्व कर खत्म कर मरकज के महदूद अख्तर मरकज के हलण के लिए जो मरकज जहाँ खाता उनके अकॉर्डिंग टू शेयर जो है सो अस जो भी अस कंट्रीब्यूट करूँ था जो असें उनमें हिस्सो मिले तो असो उनमें शेयर करना घुर्ज उनके विफाक के हलण घुर्ज यो अस बुनियादी तौर से खाको है उन आईनी प्रपोजल्स असो यो को इनमें बी गाली खुशी गल इंडिया एक्ट 1935 उन तहत मथा जी हेड क्वीन हेड ऑफ स्टेट क्वीन उन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नर जनरल है गवर्नर जनरल के मातहत जो सो वफाक वफाक या नुमाइंदा गवर्नर उनके लामहदूद अख्तियारात उनके अख्तियारात तो सूबन की हुकुमरानी में भी मुदाखलत कन वक्त ही तुम्हारा टे चार दफा पाकिस्तान के 60 साल थियण का वी गवर्नर वजीर आलम जो घना दफा टकराव थी चुको है सिंध में थी चुको है बलोचिस्तान में थी चुको है सरहद में थी चुको है बाबा छो उनके हलण तो तुम अड़ा गवर्नर छो था मुकर जन वफाक दुश्मन है सूबन जो या सूबा दुश्मन है वफाक जहा यो आइडिया तुम जेस तक खत्म न कद मरकजी यो तो इंपीरियलिस्ट जो फोर्सिस हुई उनके हलण के लिए तो ठीक हो पर आजाद पाकिस्तान में इो घटम घट खाको न होने घुर्ज अस चूं था इन में गवर्नर के खुद सूबन की सेनेट जहाँ उत खुद वफाक में असि नुमाइंदा है उनके चूंढ घुर्ज तो जी इो टकराव न थे इो इत न थे तो वफाक एक जुदा शह सूबो एक जुदा शह उन जो भी है जो भी गवर्नर है ये सब गद्दार सूबन वा जो वफादार ये गाल खत्म थे घुर्ज
इन्हीं जे लाइ को भी फॉर्मूलो न हुजनि सूबनि खे हक़ीक़ी नुमाइंदगी हुअणु घुरिजे यकीन असीं चाहियूं था त सेनेट में सेनेट जा अख़्तियारात हिकिड़ो त सेनेटर ही जेका चूंड जो इनडायरेक्ट चूंड जो तरीक़ेकार आहे सो ग़लति सेनेट जो चूंड जीअं अमेरिका में स्टेट्स खे रियासतुनि खे हर रियासत खे ॿ सेनेटर चूंडण जो हक़ हूंदो आहे अहिड़े नमूने सां जेको बि लिमिट थिए थी सूबनि जे बराबरीअ जे बुनियाद ते उन्हनि खे चूंडण जो डायरेक्ट वोट जे ज़रिए हुजे अवाम डायरेक्ट वोट जे ज़रिए पंहिंजे जेके हुनजे क़ौमुनि जी नुमाइंदगी कनि वफ़ाक जे अंदरि उहो चूंडण जो हक़ हुजे ऐं उन्हनि खे अहिड़े नमूने सां न कयो अच्छा ॿी ॻाल्हि आहे मज़ाक थियो आहे हींअर परवेज़ मुशरफ जे 17 तरमीम जे ज़रिए ॿी हिकिड़ी मज़ाक कई वई उहा इहा कई वई त तव्हांजे सेनेट में इस्लामाबाद जो बि नुमाईंदो आहे फाटा जो बि नुमाईंदो आहे बाबा जेके क़ौमी इकायूं आहिनि उन्हनि जी तव्हांखे नुमाइंदगी करणी आहे उहो अगरि सेंट्रली एडमिनिस्टर्ड करे थो अगरि को हुन में उहा अलॻि शइ आहे उन्हनि खे स्पेशल स्टेटस आहे ब्रिटिश रूल लॉस जे तहत पर ईअं कोन्हे त सेनेट खे तव्हां जेको आहे तव्हां ईअं नुमाइंदगी करे सूबनि जी जेका नुमाइंदगीअ खे तव्हां कमज़ोर करियो ऐं तव्हां पंहिंजा थापियल मेंबर करियो या हिन वक़्त में परवेज़ मुशरफ जे टाइम में तक़रीबन चवनि था त बाबा लेडीज़ ऐं रिज़र्व सीटूं ऐं मिलाए 33-35% जेको आहे सो रिज़र्व सीटूं जेको अंसो असीं हिन जी मुखालफ़त करियूं था असीं था चाहियूं त इलेक्टेड निज़ाम में जेको अंसो रिज़र्व सीटुनि जे तइदाद खे जेतिरो महदूद कयो वञे इन जे लाइ ज़रूरी आहे इंडिया में इंडिया जी पार्लियामेंट हिकिड़ी स्पेशल कमीशन ठाही हुई त जंहिंमें हुई त औरतुनि खे नुमाइंदगी घणी ॾिनी वञे उन्हनि रिकमेंडेशन ॾिनी त स्पेशली असीं तव्हांखे जेको 22% रिप्रेज़ेंटेशन जे लाइ था तव्हांखे ॾियूं त उन्हनि खे रिज़र्व सीटूं ॾिनियूं वञनि या उन्हनि खे जीअं औरतुनि जी शराकत वधे इंडिया जी पार्लियामेंट न ॾिनो उनजे रिकमेंडेशन जे बावजूद इंडिया में हुननि 10% या 11% जेका आहे सां हुननि रिज़र्व सीटुनि जी पार्लियामेंट ॾिनी असां वटि 33% अहिड़ी नुमाइंदगी आहे जेका अवाम जे ज़रिए ई कोन्हे डायरेक्ट थापियल आहे अंग्रेज़नि जे ज़माने में चवंदा पर थापियल मेंबर जे अगरि तव्हां रिज़र्व सीटूं रखो था भले रखो पर उहे बि बाए वोट अचणु घुरिजनि जीअं हींअर असांजे बलदियाती निज़ाम में औरतुनि जूं सीटूं रिज़र्व कयलु आहिनि पर उहे बि चूंड जे ज़रिए ईंदियूं उनजे करे अहिड़े नमूने सां अचो डायरेक्ट चूंड जे ज़रिए अचणु घुरिजनि शाह साहिब तव्हांजी वॾी महिरबानी नाज़रीन सैयद जलाल महमूद शाह सिंध यूनाइटेड पार्टी जा सरबराह असां सां गॾु हुआ तव्हां गुफ़्तगू ॿुधी पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाज़ खे ॾींदा इजाज़त अलाह महिरबानी